हाती और तोता एक तोता बहुत लंबे समय से पिंजरे में रह रहकर तंग आ चुकी थी वह खुला आकाश में उड़ना चाती थी बहुत प्रहतने करके आखिरकार तोता पिंजरे से उड़कर बाहर जंगिल में आ पहुंची तोते को जंगल का वातावरन बहुत पसंद आ गया हर रोज तरह तरह के मीठे फल खाती थी पगली जैसी उचलती फिरती जंगल के चारों और घूमती थी अपना जीवन बहुत खुशी खुशी बिताने लगी एक दिन तोते को एक बड़ा पेड के नीचे सोता हुआ एक हाती दिखाई पड़ी उसे ऐसे धेखते ही तोते को एक नट का टुपाई आया चाहे जो कुछ भी हो वह हाती को परेशान करके उसे नीन से जगाना चाही बहुत तेजी से पेड के उपर से नीचे आई अपने चोंच से हाती की सूंड पर चुबी उस चोट से हाती जाग गई आंखे खोल कर देखी तोता पेड़ के उपर जाकर हसने लगी हाती नाराज होकर कही अरे तोता क्या परेशानी है तोता ने जवाब दी मजाग है मेरे दोस्त हसने लगी हाती को कुछ फरक नहीं पड़ा आंके बंद करके फिर से सो गई कुछ देर बात तोता फिर से नीचे हाती के पास आकर दुबारा उसको परेशान की और तुरंत वहां से उड़कर पेड़ के उपर चली गई हाती गुसे से चिलाई अरे तु फिर से आ गई क्या कुछ काम नहीं है क्या लेकिन तोते को यह बहुत मजाक लगा बार बार ऐसी शरारते करने लगी हाती तंग आ चुकी थी कुछ करना नहीं चाहा वहां से उठकर चली गई तोते को और मजा आ गया फिर से एक और बार तेजी से जाकर हाती को अपने चोंच से चुबी हाती क्रोधित हो गई कुछ ना कुछ तो करके उस तोते को सबक सिकाने का निरना इली हाती एक तालाब के पास गई अपने सिर को छोड बाकी का पूरा शेरिर पानी में डुबाई इसको देख तोते को बहुत मज़ा आया वह सोची हरे देखो मेरे से डर कर हाती पानी में जाकर चिप गई खूब हसने लगी फिर से तोता वहा जाकर हाती के उपर बैट गई हाती को चुबाना चाही हाती को पता था कि तोता आयेगी इसलिए उसने पहले से ही अपने सूंड में पानी भर कर रखी तोता चुबने ही वाली थी इतने में हाती ने पानी को जटके से तोते पर जोंकी तोते को बहुत जोर से लगा तालाब में गिर गई जान के लिए तड़प रही थे हाती को तोते पर दाया आकर उसको पानी से बाहर निकाल कर जमीन पर फेंक दी तोते ने हाती से एक शमा मांगी उसको बहुत अच्छा सबक मिला हाती जोर से हसकर वहां से चली गई अब तोते को बड़ो और चोटों के बीच अंतर पता चल गया सीख मज़ा करने का भी एक हद होती है उसे जान कर व्यवहार करनी है दूसरों के द्वारा तुम आदर चाते हो तो पहले दूसरों का आदर करो